आज हम कर रहे हैं अ क्विक कॉलेज मेकअप लुक एंड दिस इज गोइंग टू बी एक्सट्रीमली इजी. ये हर कोई कर पाएगा. आई एम जस्ट गोइंग टू यूज वेरी बेसिक मिनिमल प्रोडक्ट्स. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो आई एम गोइंग टू यूज दीज क्लिप्स टू कीप द हेयर ऑफ माय फेस. ये अमेजोन पे मिल जाएंगे. आई एम जस्ट गोइंग टू टैग देम. All the products will be tagged below in the description so you can see that. So now moving on, and as the weather is changing, मौसम बदल रहा है तो मेरी स्किन थोड़ी ड्राई है. So let's start with moisturizer. The first key element in doing any makeup or skincare is moisturization. So first wash your face with a gentle cleanser. उसके बाद हम use करेंगे moisturizer. So here I have is a simple protecting light moisturizer. ये बहुत ही lightweight है. Anyone can buy it. It's also budget friendly. Just use a good amount, right? So I just like to do a generous amount of massage as well. मेरी skin flushed up हो जाती है because जैसे ही मैं massage करती हूँ. And next in is the sunscreen. Never go without a sunscreen. Never step out. अगर आप घर पे हैं या बाहर जा रहे हैं, always apply sunscreen. It's very, very, very important. I just want to say that because first of all, अगर आप घर पे भी हैं, तो उसका sunscreen जरूर लगाइए. और daily अगर आप ये routine follow कर रहे हैं, just moisturizer and followed up with the sunscreen, you are good to go. आपकी skin बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी and I promise you, do this for 2 to 3 weeks and you will see a great difference in your skin. So here I am going to use the Vishcare's Invisible Gel Sunscreen. इसे हमें सन से प्रोटेक्शन मिलती है, टैनिंग नहीं होती, स्किन doesn't get pigmented, डल नहीं होता, because it protects us from the UVA and UVB rays. अच्छा, हमको सिखा रहा है. बहुत सारे सनस्क्रीन्स हैं जो व्हाइट कास्ट छोड़ते हैं. दिस इज नॉट वन अमंग देम. दैट्स व्हाई आई जस्ट लाइक इट. ऑलवेज मेक श्योर टू ड्रैग योर प्रोडक्ट ऑन द नेक, वेदर इट इज अ मॉइस्चराइजर और अ सनस्क्रीन. सो या एज यू कैन सी ऑलरेडी मेरी स्किन इतनी हाइड्रेटेड लग रही है. And next, my lips bahut dry ho rahe, so I'm just going to go in with the gloss. This is by Dot & Key. So it's great for college use. Jahan pe you don't want to. If you are someone jisko lipstick lagana pasand nahi hai, lekin tint chahiye. So this is one of a great product. To ye main pehle laga rahi hu. Kuch na kuch, for example. Okay, cut. It is so important that whenever we are stepping out, हमें कुछ ना कुछ लगा के निकलना चाहिए, especially moisturizer and sunscreen for sure. लेकिन a light bit of makeup, just doing the necessities can really make you look so different, and that is what I'm going to show you in today's video. So हम start करेंगे बहुत ही basic products. So you don't need great investments. Whatever आपके पास है, आपके vanity में है, आपके mom के vanity में है, you can just use that. Alright, so let's get started. As we have already moisturized and put the sunscreen on the face, अब फिर हम start करते हैं. आप देख सकते हैं कि आपकी क्या problematic areas हैं. So here I am not going to use a foundation. हम depend देखेंगे कि जरूरत है या नहीं. आप इसमें से कोई भी step plus या minus कर सकते हैं depending on the type of skin that you have, कितने blemishes हैं. So here I am going to start with concealer. This is one such great concealer that I have. So here I have the LA Girls Pro Conceal. ये बहुत ही फेमस ब्रांड है एंड इट इज वन ऑफ द ग्रेट कंसीलर. तो यहाँ पे कंसीलर कहाँ पे लगाना है आप देख सकते हैं, इन द इनर कॉर्नर्स, क्योंकि यहाँ पे डार्कनेस रहती है तो हमको इसको ब्राइट करना रहता है. तो हम विल पुट दैट अ लिटिल बिलो दैट, थोड़ा सा उसके नीचे एंड अ लिटिल
मेकअप में एक की चीज है, ऑलवेज लेस इज मोर, एंड द बेस्ट ब्रश स्पॉन्ज या एनीथिंग आई फील इट इज फिंगर्स, क्योंकि फिंगर्स में राइट अमाउंट ऑफ हीट रहती है टू ब्लेंड एनी क्रीमी प्रोडक्ट दैट वी हैव, तो ऑलवेज ट्राई इट आउट. एंड एज यू कैन सी माई कंसीलर इज ब्लेंडेड ओवर हियर, राइट? और हमेशा इतना ही यूज करना इफ यू फील यू नीड अ लिटल मोर, एंड देन यू कैन गो इन विद अ लिटल मोर. इस टेक्निक से यू आर नॉट गोइंग टू यूज अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट जिससे आपको ऐसा लगे कि आप बहुत ज्यादा फाउंडेशन कंसीलर लगाए हैं, एंड विद द रिमेनिंग जस्ट यूज इट ऑन द लिड्स. लिड्स के ऊपर वैसे कंसीलर लगाना जरूरी नहीं है, क्योंकि जो डेप्थ है वो बहुत ही अच्छा है, एंड इट इज नेसेसरी टू गिव अ लिटिल क्रीज्ड लुक, राइट? सो यहाँ पे ऐसे अ लिटिल बिट ऑफ रेडनेस इज देयर ओवर हियर, सो आई एम जस्ट गोइंग टू dab in the concealer, and as you can see using my finger. प्रेशर भी बहुत लाइट रखना आपके हिसाब से. अगर आप एक दो बार करोगे तो आपको पता चल जाएगा. अगर आप बहुत जोर से ऐसे दबा रहे हैं, no. It's always a very light hand. Just see. क्योंकि as मैंने कहा कि fingers में right amount of heat रहता है, जिससे जो भी cream product रहता है वो अच्छे से, बहुत अच्छे से, इनफैक्ट मच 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 बेटर देन ब्रशेज या स्पॉन्जेस से ब्लेंड होता है, क्योंकि स्पॉन्ज में प्रोडक्ट खींच लेता है और ब्रशेस के स्ट्रोक्स दिखाई देते हैं. एंड फिंगर्स इज वन सच थिंग दैट आई हैव ऑल्सो सीन अ लॉट ऑफ इंटरनेशनल एंड बिग मेकअप आर्टिस्ट यूजिंग फिंगर्स इवन टिल डेट. अगर आपको मिनिमल लुक चाहिए, always go with the fingers. Next, I'm going to put it over here. जहाँ कहीं आपको लगता है correction की ज़रूरत है, आप वहाँ पे लगा सकते हैं. बस, I think this is what I'm going to do. मेरे cheeks generally बहुत ही ज़्यादा pinkish और flushed रहते हैं. That's just very general. तो मैं उसको वैसे ही रखना पसंद करती हूँ. मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा और कंसीलर लेके हम इसको भी कवर कर सकते हैं. ऑलवेज रिमेम्बर एज वी आर इंडियंस या फिर साउथ इंडियंस में स्पेशली वी हैव डार्कनेस अराउंड द माउथ, तो थोड़ा सा कंसीलर यहाँ भी जरूर लगाइए. जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इस एरिया में यू कैन जस्ट सी अ सिग्निफिकेंट डेप्थ एंड डार्कनेस देन दिस एरिया, राइट? So I'm going to conceal this just that much using the finger, going a little up, a little down, a little up, a little down. That's it. Or अगर आपको बहुत ही ज्यादा डीप पिगमेंटेशन है, देन यू विल हैव टू यूज समथिंग कॉल्ड एज कलर करेक्टर्स. पीच या फिर ऑरेंज. पीच लाइट पिगमेंटेशन है तो पीच यूज कर सकते हैं, बहुत ही ज्यादा डार्क पिगमेंटेशन है तो ऑरेंज करेक्टर, और उसके बाद फिर आप कंसीलर लगाओगे. लेकिन आई एम जस्ट गोइंग टू डू अ वेरी सिंपल बेसिक कॉलेज लुक. सेम प्रोसेस हम यहाँ भी फॉलो करेंगे. अगर हमें करेंगे, सो सेम प्रोसेस हम यहाँ पे भी यूज करेंगे. यहाँ पे थोड़ा ज्यादा मार्क्स मुझे लग रहे हैं, लग नहीं रहे हैं. सो आई एम जस्ट गोइंग टू टेक माय फिंगर एंड टैप इट. यहाँ पे मैं प्रोडक्ट लगा नहीं रही हूँ, जो कुछ भी मेरे फिंगर पे है वो एक्स्ट्रा फ्लॉलेसली बिल्ड कर रही हूँ. ऑनर्स, नेक्स्ट मूविंग लिटिल डाउन एंड लिटिल बिट ओवर हियर. यहाँ पे इसलिए ताकि ये हमें लिफ्टेड लुक दे. इतना सारा ज्ञान एक ही वीडियो में. As you can see, बहुत ही शार्प लुक दे रहा है.
सो दिस इज लिटरली माई कंसील्ड फेस. अब मैंने कंसीलर लगा लिया है. फॉर कॉलेज जनरली आई डोंट प्रेफर यूजिंग अ ब्लश बिकॉज ब्लश की जरूरत नहीं होती. सबको पता चल जाएगा कि आपने मेकअप कर रखा है एंड यू डोंट वॉन्ट टू स्टैंड आउट इन दैट वे. अगर इफ यू आर द गर्ल हु वॉन्ट्स टू गो इन, यू कैन डेफिनेटली गो इन. तो उसके लिए भी मैं बताती हूँ, ज्यादा प्रोडक्ट्स की जरूरत नहीं है. आप अपना लिपस्टिक ही एज अ ब्लश भी यूज कर सकते हैं. आई एम यूजिंग अ ब्लश बाय लवर्थ ब्यूटिफुल शेड. इसका है शेड इन नेवर लुक बैक. तो ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है. सो यू कैन जस्ट डू अ लिटिल स्लाइट डॉट यहाँ पे एंड अगेन सेम फिंगर से आप इसको अच्छे से डार्क करके अच्छे से ब्लेंड कर सकते हैं. एंड देन पुट इट ऑन द एप्पल्स ऑफ योर चीक. इसको एप्पल ऑफ द चीक कहा जाता है. दिस पार्ट जो बहुत ही अच्छा सा क्यूट क्यूट लगता है. बचा हुआ नाम पे लगा लीजिए थोड़ा सा ताकि ब्लेंडेड लगे. सारे प्रोडक्ट को अब हम सेट कर लेते हैं विद अ पाउडर. हियर आई एम यूजिंग द के ब्यूटीज लूज पाउडर इन द शेड लाटे. बहुत ही प्यारा शेड है. इनफैक्ट यू कैन जस्ट पिक अप एनी शेड ऑफ योर स्किन टोन इस रेंज में. बहुत द पाउडर इज सो फाइनली मिल्ड. सो आई एम जस्ट गोइंग टू टेक इट ऑन अ पाउडर पफ और आंख के नीचे जहाँ भी मैंने कंसीलर लगाया है. याद रखिए एक रूल ऑफ मेकअप, जहाँ जहाँ क्रीम स्टफ है वहाँ पाउडर लगाना ज़रूरी है, तभी जाके मेकअप सेट होता है. अगर मैं ऐसे ही धूप में चलेगी तो ये सब कुछ मेल्ट होने लगेगा. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सेट योर मेकअप विद अ लूज पाउडर. मैं ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं ले रही हूँ, इसमें कुछ भी नहीं है लिटरली. इट इज़ जस्ट टू मैटिफाई द क्रीम प्रोडक्ट्स. बहुत ही हल्के हाथों से मैं इसको लेके ब्लेंड कर रही हूँ. उसके बाद जो भी बचा हुआ है वो मैं अपने ब्लश के ऊपर जस्ट ताकि वो जो क्रीमीनेस है वो ना रहे. दैट्स इट. और अगर आप ज़्यादा प्रोडक्ट्स यूज कर रहे हैं, ऑलवेज मेक श्योर कि वो आपके नेक के कलर से मैच करे, वरना तो we're going to move to eyebrows. Eyebrows are very, very, very important. मैं क्या बोलूँ, जो लोग eyebrows नहीं करते हैं ना, इतने उनकी शक्लें चेंज हो सकती हैं. और अगर करे तो भी. So here I'm using the Miss Claire's eyebrow enhancer. First of all, eyebrows को brush करें अच्छी तरीके से. क्योंकि इसके ऊपर अगर कोई प्रोडक्ट या क्रीम लगा है तो वो निकल जाए, राइट? ओके, तो एक टिप ये है कि कभी भी पेंसिल को लाइट स्ट्रोक्स यूज करना एंड नेवर स्टार्ट फ्रॉम योर सेंटर से. तो मुझे यहाँ पे स्टार्ट करना अच्छा लगता है और यहाँ पे बहुत ही कम स्ट्रोक्स एज यू कैन सी. करने के बाद अगर कोई हार्श लाइन आपको लगती है तो आप ब्रश लेके उसको थोड़ा सा स्मूदन कर सकते हैं. एंड देन फिर उसी से मैं धीरे धीरे आगे आऊंगी, बहुत ही धीरे धीरे, और वो भी नीचे में. कैन यू सी दिस? अब मैंने वो लाइन बना दी है. अब मैं उसे सिर्फ ब्रश करूंगी. दैट्स इट. दैट्स इट व्हाट आई एम गोइंग टू डू. माय आईब्राउ लुक्स वेरी फुलर, थिकर, बेटर. कि आप देख सकते हैं कितना डिफरेंस आया है. नेक्स्ट वी आर गोइंग टू गो इन विद मस्कारा. अगेन वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, कभी भी हम पाउडर लगाते हैं तो लैशेस के ऊपर पाउडर लग जाता है. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप मस्कारा यूज करें या फिर अपने लैशेस को अपने लैशेस के ऊपर से पाउडर निकालिए. अच्छा, हमको सिखा रिया है. सो हियर आई एम टेकिंग द मेबेलिंस. और कभी भी इसको ऐसे यूज ना करें, क्योंकि व्हेन एवर यू आर डूइंग दिस यू आर एक्चुअली पुटिंग इन द एयर इनटू इट ऑफ योर सोल, ड्राई हो जाता है. जस्ट ट्राई टू रोटेट. अगर आपको प्रोडक्ट चाहिए, लाइक आपका ट्यूब अगर खत्म हो रहा है तो जस्ट रोटेट वहीं पे. नेक्स्ट टेकिंग इन, हम अपने लैशेज को बहुत ही अच्छी तरीके से कोट करेंगे. आजकल तो बच्चा बच्चा जानता है कि लैशेज को कैसे कोट किया जाता है. और यहाँ पे
आप डिफरेंस देख सकते हैं कि कितने अच्छे से ये कोट हुआ है. डो नॉट मिस योर ओवर लैशेस. इनके ऊपर भी थोड़ा सा लगाइए. उन्हें क्यों छोड़े भाई, उनका क्या गुनाह है. Next, I'm going in with lipstick. You can take any favorite lip shade of your choice. And here I'm going to take Swiss Beauty's Brandy Harrington. ये बहुत ही प्यारा शेड है. It can be used on any Indian skin tone. मैंने already यहाँ पे lip balm, lip gloss लग रखा है. If you want, you can just wipe it and put your lipstick. मैं इसी के ऊपर लगा रही हूँ ताकि थोड़ा shine रहे. So this is what I am done with. After doing this, you can definitely use a setting mist to set your makeup. लेकिन मुझे तो जाना नहीं है कॉलेज. मैं तो सिर्फ वीडियो बना रही हूँ. So this is the everyday college going makeup look. So do let me know how do you like this makeup. Guys, I hope you found this video really helpful. Then don't forget to like, share and subscribe to my channel. It can mean the world to me. Thank you so much. अगर आपको इसमें से कोई भी tips useful लगता है तो definitely comment section में मुझे जरूर बताइए. मुझे बहुत खुशी होगी. Till then, see you in my next video. Bye.